So we are starting with the session for today. So we have the first question for today. ठीक है, अभी जो questions हम लोग लेके आएंगे, those questions are basically asked in the previous years, ठीक है, in the HP as well. तो उन्हीं questions में देखते हैं कि किस किस तरह के जो सवाल है वो पूछे गए हैं in the previous years. ठीक है, so as far as the first question for today, which I am taking over here is, screen is visible to everyone? Yes. Yes, sir. Okay. Yeah. So the first question that is for today itself, ki, in the trial of a suit, the forest settlement officer may exercise the powers of which one of the following courts? ठीक है, इनमें से कौन सी कोर्ट की पावर्स जो है हमारे फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर के पास जो है रहती है? इट इज द रेवेन्यू कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट, सिविल कोर्ट और नन ऑफ दीज. ठीक है, सो थ्री ऑफ यू, फोर ऑफ यू हैव गिवन मी द आंसर, दैट इज ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर. सिविल कोर्ट्स के पास जो पावर्स है, सेम वही पावर्स हमारे फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर के पास जब वो अपनी पावर्स को एक्सरसाइज करते हैं सेक्शन नंबर 8 के अंदर, तो वो रहती है. ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर ओवर हियर. कमिंग टू द नेक्स्ट वन, ठीक है, अगला सवाल है सेक्शन नंबर 26 से. हमने ऑलरेडी जो लास्ट सेशन किया था उसमें भी कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए थे. क्वेश्चन है दैट व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग एक्ट इज नॉट प्रोहिबिटेड एज इज द नॉट प्रोहिबिटेड एक्ट प्रिस्क्राइब्ड बाय सेक्शन नंबर 26, दैट इज सेटिंग फायर टू अ फॉरेस्ट, पैस्चरिंग कैस्टल, ग्रिडल्स एनी ट्री और मैनेजेस वाटर कोर्स. इनमें से कौन सी जो चीज है प्रोहिबिट सेक्शन 26 के अंदर नहीं की गई है? यस, which of the following is not a prohibited act as per section number 26 of the Indian the Forest Act 1927? It is Surinder ne jawab diya option number D, that is managing of a water course is not prohibited. Theek hai, Rita ne bhi sahi jawab diya. Option number D is the right answer. Dekho, fire setup karna, pasturing of the cattle, griddling of a tree, etc. ये सारी चीजें जो हैं कि prohibited है, but as far as the managing of the water course is concerned, it is not prohibited. 2018 में ये सवाल पूछा गया था. Coming to the next one, अगला जो question है वो 2019 में HPGS में आया था. The question is, the power to impose duty on a timber and other forest produced under section number 39 West End. सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर और चीफ कंजर्वेटर ऑफ द फॉरेस्ट. जिनका से हमने ये पहले भी क्वेश्चन डिस्कस किया है, दैट पावर टू इम्पोज ड्यूटी ऑन अ टिम्बर इज अवेलेबल टू, द पावर इज गिवन टू द सेंट्रल गवर्नमेंट एज पर सेक्शन नंबर 39 ऑफ द फॉरेस्ट एक्ट 1927. ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट इज द राइट आंसर. अगले सवाल पे आते हैं. ठीक है, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज that section number 45 of the Forest Act deals with certain kinds of timber to be deemed property of government until the title thereto is proved and may be collected accordingly. Option number B hai that the government and the forest officers are not liable to damage to the forest produced at a depot. Next one is power to assume the management of the forest. And last one is protection of forest at the request of the owner. Section number 45 jo hai, wo kis cheez se relate karta hai? Yes. Is certain kinds of properties to be deemed to be the property of the government? Government officers and forest officers are not liable for the damage to the forest produced at a depot. Power to assume management of the forest and protection of forest at the request of the owner. ठीक है, so few of you have given me the answer, that is option number A should be there. So option number A is the right answer. Section number 45 जो है वो कुछ एक तरह के timbers जो है जिनको हम government की property मान लेते हैं उसकी बात करता है. ठीक है, just over. Yeah. So coming to the next one. ठीक है, बाकी जितने भी फैक्चुअल सवाल हैं डायरेक्टली सेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है. 2019 में ये सवाल था. अगले सवाल पे आते हैं. अगेन 2019 का सवाल है दैट फॉर्मेशन ऑफ अ विलेज फॉरेस्ट इज डेल्ट बाय विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्शंस. हमने बहुत बार इस क्वेश्चन को पहले भी टेकअप किया है. सेक्शन नंबर 20, 28, 36, 45. इट इज सेक्शन नंबर 28 विच टॉक्स अबाउट द फॉर्मेशन ऑफ अ विलेज फॉरेस्ट. ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर. ठीक है, अगला सवाल अगेन
फैक्चुअल है. सेक्शन नंबर 26 के अंदर कितनी पेनालिटी इंपोज की गई है, आई होप एवरीवन कैन गिव द राइट आंसर ओवर हियर. द मिनिमम इंप्रिजनमेंट फॉर 6 months, sorry, 1 month, which may extend up to 2 years, imprisonment for a term which may extend up to 6 months, and fine of 500, imprisonment for 2 years, and which may extend up to 1,000, or 3 months and 1,000 fines. Option number B is the right answer. 6 महीने की सजा और 500 रुपया जुर्माना जो है वो लगाया जा सकता है. अगला सवाल देखो कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है. लाइक दिस क्वेश्चन ऑल्सो वॉज देयर इन 2019 इटसेल्फ. तो ऐसा नहीं है कि आपके जो ये माइनर लॉज है लोकल सब्जेक्ट से यहाँ से कोई डिफिकल्ट सवाल पूछे जाते हैं. अगला सवाल, व्हेनेवर अ नोटिफिकेशन हैज बीन इश्यूड टू कॉन्स्टिट्यूट एनी लैंड अ रिजर्व्ड फॉरेस्ट, द फॉरेस्ट मस्ट, यहाँ पे फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर आता था, मस्ट इश्यू अ प्रोक्लेमेशन, चूज द इनकरेक्ट वन. ठीक है, इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें देखना है. स्पेसिफाइंग एज नियरली एज पॉसिबल द सिचुएशन एंड लिमिट्स ऑफ द प्रपोज्ड फॉरेस्ट, consequences that will ensue on the reservation of the forest, notice that no compensation claim will be entertained, and fixing a period for claiming rights. इनमें से कौन सी चीज जो है वो गलत है. ठीक है, whenever the notification has been issued to constitute any land as a reserved forest, proclamation जब जारी किया जाएगा, उद्घोषणा जब जारी की जाती है तो उसमें क्या क्या mention किया जाता है. Specifying as nearly as possible the situation and the limits of the proposed forest, consequences that will ensue on the reservation of that forest. Thereafter, notice that no compensation claim will be entertained. And last one is fixing the period for claiming the rights. इनमें से कौन सी जो चीज है वो गलत है. Yes. Which of the following is incorrect? बड़ा सोच समझ के सवाल का जवाब दीजिएगा. बहुत ही सिंपल सवाल है, बस थोड़ा सा फैक्चुअल है, और पढ़ने से अगर आप जो ऑप्शंस में लिखा है उसको समझ लें तो मेरे ख्याल से आंसर बड़ा इजीली दिया जा सकता है. देखो, जब भी किसी रिजर्व फॉरेस्ट को हमने नोटिफाई करना है, सो वी विल डिमार्केट द एरिया विच इज टू बी लोगों के राइट्स पे क्या फर्क पड़ता है, तो ये सारी चीजें बताई जाती है. लोगों को टाइम दिया जाता है कि वो अपने राइट्स को कितने समय के अंदर क्लेम कर सकते हैं, फिक्सिंग द पीरियड फॉर क्लेमिंग द राइट्स. लेकिन जो यहाँ पे सी लिखा है, दैट इज नोटिस दैट नो कॉम्पनसेशन क्लेम विल बी एंटरटेन, ये गलत है. ऐसी कोई भी चीज प्रोक्लेमेशन के अंदर नहीं लिखी जाती. सो ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. ये 2020 का सवाल था. अगले क्वेश्चन पे आते हैं. देयर इज अ लास्ट क्वेश्चन एज फार एज द फॉरेस्ट एक्ट इज कंसर्न. चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. दोबारा से हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही देखनी है. दैट स्टेट गवर्नमेंट may make rules to regulate the transit of all timber and other forest produce. ठीक है, ये तो सही है, हमें incorrect देखना है. Section number 41, override the rules made by the central government to prescribe the route by which the timber and the other forest produce may be imported. Next one is the central government may levy duty as it may declare by notification on all timber and other forest produce. The owners of any land may write to the collector that his land may be managed by the forest officer as a reserved or a protected forest. So, इसमें जो option number C है, वो भी सही है. Option number D भी ठीक है. Option number A भी ठीक है. जो state government है, वो regulate करती है transit of timber को. लेकिन जो option number B में लिखा है, that section 41 will override the rules made by the central government to prescribe the route by which the timber or other forest produce may be imported. तो ये जो लिखा गया है, ये गलत है. ऐसा सेक्शन नंबर 41 में कहीं पे भी ओवरराइडिंग एरियाज जो है वो नहीं रखे गए. सो ऑप्शन नंबर ए, सी एंड डी आर करेक्ट, बट ऑप्शन नंबर बी इज इनकरेक्ट. ठीक है, सो सुरेंद्र आप ऑप्शन नंबर सी कर रहे हैं. सी में कहां गलती है? देखो लिखा है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट मे लिवाइड ड्यूटी एज इट मे डिक्लेयर बाय द नोटिफिकेशन ऑन ऑल टिम्बर एंड फॉरेस्ट प्रोड्यूस. टिम्बर एंड फॉरेस्ट प्रोड्यूस के ऊपर इट इज द सेंट्रल गवर्नमेंट हु कैन लिवाय द ड्यूटी. ठीक है, तो वहां पे सेक्शन नंबर 39 आपको जो है वो रेफर करना. ठीक है, सो ये जितने भी सवाल हमने अभी और लास्ट सेशन में जैसे डिस्कस किए थे. ठीक है, मैं चलिए कुछ और एक और क्वेश्चन बीच में लेके आता हूँ. लेट अस सी.
ठीक है, एक रैंडम कुछ ही क्वेश्चन जो उठा रहा हूँ फॉरेस्ट एक्ट में से। क्वेश्चन है दैट अ फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर इज अपॉइंटेड बाय द स्टेट गवर्नमेंट अंडर विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोविजंस। फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर की अपॉइंटमेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट किस प्रावधान के तहत करता है? सेक्शन सबसेक्शन वन ऑफ सेक्शन, यहाँ पे ना एक कुछ मिसिंग है, ठीक है, इट इज ये सेक्शन के आगे कुछ लिखा नहीं है। सो फॉरेस्ट सेटलमेंट ऑफिसर को लेके विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्शन प्रोवाइड फॉर द अपॉइंटमेंट। यस, पहले तो आप सेक्शन फोर, सेक्शन फोर ऑफ द फॉरेस्ट एक्ट जो है वो बताता है, लेकिन सेक्शन यहाँ पे सेक्शन जो लिखा है ना इसके आगे सेक्शन फोर समझना है। सो सेक्शन फोर सबसेक्शन वन क्लॉज ए सेक्शन, मैं यहाँ पे खुद ही चेंज कर लेता हूँ जस्ट, ठीक है। यहाँ पे इस यहाँ पे सेक्शन लिखा है ना, तो सेक्शन के आगे आपको सेक्शन नंबर फोर समझ के काम करना पड़ेगा। सो इट इज, मैं जर्नल आंसर जो है वो आपको यहाँ पे मेंशन करता हूँ। ये ऑप्शंस में थोड़ा सा फ्लॉ है, ठीक है, ऑप्शंस में फ्लॉ है। सुरेंद्र आप वन सी कह रहे हैं, एक बार कर सकते आप सेक्शन नंबर फोर में वन सी अगर पढ़ दें। यस यस, where it is written that the forest settlement officer will be appointed by the state government. Yes. Section 4 subsection 1 ka c part sir, appointing an officer herein after called the forest settlement officer to inquire into and determine the existence, nature and extent of any rights alleged to exist in favor of any person in or over any land comprised within such limits or in or over any forest produce and to deal with the same as provided in this chapter. ठीक है, so यहाँ पे options में गड़बड़ है, ठीक है, options ठीक से नहीं बने हुए, लेकिन as far as section number 4 subsection 1 clause number C is there, that will tell you that the state government will appoint the forest settlement officer under that particular clause, ठीक है। so इसका question का answer जो है section number 4 आप लोग अपने अपने barracks में subsection 1 clause number C के अंदर जो है उसको mark कर लेना, ठीक है। so या सो क्वेश्चन नंबर 46 में यहां से उठा रहा हूं, क्वेश्चन नंबर 46 बात कर रहा है दैट सेक्शन नंबर 35 ऑफ द इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 डज नॉट एम्पावर द स्टेट गवर्नमेंट टू रेगुलेट और प्रोहिबिट एनी फॉरेस्ट और वेस्ट लैंड, ठीक है। इनमें से सेक्शन नंबर 35 जो है उसकी बात हो रही है दैट इट डज नॉट एम्पावर द स्टेट गवर्नमेंट टू रेगुलेट और प्रोहिबिट इन द फॉरेस्ट और वेस्ट लैंड the breaking up or cultivation, clearing land for cultivation, pasturing of the cattle, firing or clearing of the vegetation, or entry of a non-state subject. ठीक है, section number 35 के दायरे से कौन सी चीज जो है वो बाहर है? ठीक है, so Surendra has given me the answer, that is option number D, that is entry of a non-state subject. ऐसा कोई भी जिक्र section number 35 के अंदर नहीं है. Section 35 usually state that it empowers the state government to regulate and prohibit the breaking of land, pasturing of cattle, firing or clearing the vegetation. इन चीजों को regulate किया जाता है, but entry of the non-state subject को regulate करने के लिए state government के पास कोई section 35 के अंदर power नहीं है, ठीक है। so इनमें से आप लोगों को बताना है कि which of the following is not correctly matched, ठीक है, which of the following is not correctly matched. पनिशमेंट ऑफ फॉर रॉन्गफुल सीजर सेक्शन नंबर 62 इसके आगे लिखा है, देयर आफ्टर पेनालिटी एंड प्रोसीजर सेक्शन चैप्टर नंबर 9 लिखा है इसके आगे, रिकवरी ऑफ मनी ड्यू टू द गवर्नमेंट सेक्शन नंबर 82 लिखा है, एंड ड्यूटी ऑन टिम्बर एंड अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस चैप्टर नंबर 7 लिखा है इसके आगे। सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्टली मैच्ड, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट करेक्टली मैच्ड। यस, ठीक है, सुरेंद्र आपने बी कहा है, जल्दी से चैप्टर नंबर 9 एक बार देखेंगे और चैप्टर 9 में क्या लिखा है वो बताएंगे। सेक्शन नंबर 62 टॉक्स अबाउट पनिशमेंट पेनल्टीज एंड प्रोसीजर्स है चैप्टर नंबर 9 के अंदर, ठीक है, और चैप्टर नंबर 7 में की हेडिंग क्या है? यस सर, चैप्टर नंबर 7 टॉक्स अबाउट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग थिंग, इज इट टॉक्स अबाउट द ड्यूटी ऑन द टिम्बर एंड अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस और समथिंग एल्स? यस सर, चैप्टर नंबर 8 में
सर स्टैंडर्ड टिम्बर की बात की है सर उसमें. स्टैंडर्ड टिम्बर की बात है. ड्यूटी ऑन द टिम्बर कहाँ पे मिलेगा? यस, इन विच एरिया यू विल फाइंड द ड्यूटी ऑन द टिम्बर एंड अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस. सेक्शन नंबर 39 किस चैप्टर के अंदर कवर होता है? ठीक है, सो शिखा एंड रीटा इज गिवन मी द आंसर दैट इज चैप्टर नंबर 6 टॉक्स अबाउट द ड्यूटी ऑन टिम्बर एंड अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूस. तो हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ पे गलत है, बिकॉज चैप्टर नंबर 7 टॉक्स अबाउट समथिंग एल्स, दैट इज द कंट्रोल ओवर द टिम्बर. बट ड्यूटी ऑन द टिम्बर एंड फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है दैट इज बीइंग रेगुलेटेड बाय चैप्टर नंबर 6 ऑफ द फॉरेस्ट एक्ट 1927. सो दीज आर द जनरल क्वेश्चंस. ठीक है, अभी जितने भी हमने सवाल देखे हैं लाइक द क्वेश्चंस व्हिच आर देयर वी हैव डिस्कस्ड, एंड जैसे मेरे फ्यू ऑफ द क्वेश्चंस आर देयर जो हमने प्रीवियस ईयर पेपर से जैसे उठाए, तो एवरीथिंग इज फैक्चुअल. ठीक है, कुछ भी कॉन्सेप्ट में नहीं पूछा जा रहा है, डायरेक्टली बेयर एक्ट की लैंग्वेज और बेयर एक्ट के बेसिस पे ही आपसे सवाल पूछे जाएंगे. तो यू मस्ट बी वेरी मच एडहेयर ऑफ द बेयर एक्ट, उसको बार बार रिपीट करना है. बेसिक चीजें हमने वैसे भी जब लोकल लॉस की क्लासेस लगाई थी तो आपके नोटबुक्स में सब चीजें लिखवा रखी हैं, उसको बार बार एक बार फोकस अप करेंगे तो आई थिंक दैट ये 5 नंबर फॉरेस्ट एक्ट के, 5 एक्साइज के, 5 नेगोशिएबल के जो अभी तक हम डिस्कस कर चुके हैं वो आपके ही हैं. ठीक है, सो दीज आर द बेसिक क्वेश्चंस एज फार एज द दिस फॉरेस्ट एक्ट इज कंसर्न्ड. सो नाउ आई विल टेक यू पीपल टू द नेक्स्ट एरिया दैट विल बी ऑफ वाइल्ड लाइफ एक्ट. ठीक है, तो वाइल्ड लाइफ के सेट पे अब आते हैं. जस्ट Yeah, so now I'm taking the questions for the Wildlife Act. ठीक है, Wildlife Act से देखते हैं कि किस किस तरह से जो सवाल हैं वो पूछे जा सकते हैं एग्जाम्स के अंदर. पहला जो सवाल है वो कंट्रोल ऑफ द सेंचुरीज को लेके है. द क्वेश्चन इज द कंट्रोल ऑफ द सेंचुरीज अंडर द Wildlife Act प्रोटेक्शन एक्ट 1972 इज विद द स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट मिनिस्टर ऑफ फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ, कंजर्वेटर ऑफ द फॉरेस्ट और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन. सेंचुरीज का कंट्रोल जो है वो किसके पास रहता है? यस, सुरेंद्र ने बहुत बहुत ही जल्दी जवाब दिया. दैट इज ऑप्शन नंबर डी, दैट इज द चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन इज अ पर्सन अंडर हूज कंट्रोल द सेंचुरीज आर देयर. ठीक है, सो ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. दैट आफ्टर द कमेंसमेंट ऑफ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन अमेंडमेंट एक्ट 2002, a zoo shall not be established without the prior approval of. जब भी हम zoo को establish करते हैं तो किस authority का approval जो है वो हमें चाहिए होता है? That is of the state government, central zoo authority, or it is conservation reserve management committee. Yes. सोच समझ के जवाब दीजिए, सोच समझ के. दोबारा से पढ़ लो. आफ्टर द कमेंसमेंट ऑफ वाइल्ड लाइफ एक्ट 2002, अ ज़ू शैल नॉट बी एस्टैब्लिश्ड विदाउट द प्रायर अप्रूवल ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी और कंजर्वेशन रिजर्व मैनेजमेंट कमेटी. जस्ट होल्ड ऑन, लेट मी ओपन द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ओवर हियर. जस्ट गिव मी अ सेकंड. ठीक है, सुरेंद्र ने सी आंसर दिया है. सुरेंद्र, कैन यू प्लीज रेफर द प्रोविजन आल्सो. सेक्शन नंबर 38 कैपिटल ए, वेरी गुड. सेक्शन नंबर 38 कैपिटल ए इज द करेक्ट प्रोविजन विच इज स्टेटिंग दैट. ठीक है, जितने भी लोग ए पे आ रहे थे सेंट्रल गवर्नमेंट, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट इज नॉट गोइंग टू गिव द सैंक्शंस और अप्रूवल्स फॉर the establishment of the zoos, rather it is the central zoo authority which will establish it. ठीक है, बहुत बढ़िया. ठीक है, provisions साथ के साथ देखते जाने, ठीक है, ताकि आपको याद रहे और दिमाग में सेटल हो जाए कि ये चीज कहाँ पे रखी गई. अगले सवाल पे आते हैं. The purpose of Wildlife Protection Act 1972 is, इस law का basic purpose क्या है? To protect the environment, to protect the habitats of the wildlife, to protect the living creature as well
एज वेल एज अ वुमेन बीइंग लाइफ, ये यहाँ पे ऑप्शन गलत है ना, ये इसका सिर्फ ये आना था टू प्रोटेक्ट द लिविंग क्रिएचर्स, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ ये आना था, ये आगे गलत लिखा हुआ है. एंड लास्ट वन इज नन ऑफ द अबव, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज द पर्पस ऑफ वाइल्ड लाइफ एक्ट. It is to protect the environment, to protect the habitat of the wildlife. ठीक है, and last one is to protect the living creatures or none of these. देखो सुरेंद्र, both A and B की तरफ आ रहे हैं. Like as far as the broader purpose of the Wildlife Protection Act is concerned, ठीक है, अगर हम इसकी एक broader dimensions में बात करें तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को बेसिकली वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए 1972 में बनाया गया था. लेकिन उसके बाद जैसे ही कुछ एक अमेंडमेंट्स हुए, जैसे कि सेक्शन 17 में अमेंडमेंट हुआ एंड देयर आफ्टर सर्टेन थिंग्स वर देयर, जिसमें आपने स्पेसिफाइड प्लांट्स एटसेट्रा को बाद में रेगुलेट करने की कोशिश करी, ठीक है. लेकिन लगभग अगर हम देखें तो जितना भी हमारा वाइल्ड लाइफ एक्ट का जो ब्रॉडर पर्पस है, वो हैबिटेट्स ऑफ द वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना है. एनवायरमेंट की प्रोटेक्शन के लिए एक सिंगल लॉ तो काम नहीं करता, रहता देयर आर मेनी लॉज, ठीक है, जो बेसिकली एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाए गए. जैसे एनवायरमेंट में आपका वाइल्ड लाइफ भी आता है, यस नो डाउट इन दैट, बट एज फार एज द कंसर्न क्वेश्चन इज देयर, सो ऑप्शन नंबर बी शुड बी द राइट आंसर. बिकॉज इनमें से देखो, अगर ऑप्शन ए और बी हमारे पास दोनों होते तो हम इसको मार्क कर सकते थे, बट वी डोंट हैव दैट ऑप्शन, सो हमें एलिमिनेट करना पड़ेगा ऑप्शन नंबर ए को. एंड द करेक्ट आंसर व्हिच वी हैव टू मार्क ओवर इज टू प्रोटेक्ट द हैबिटेट्स ऑफ द वाइल्ड लाइफ, बिकॉज डायरेक्टली वाइल्ड लाइफ एक्ट जो है वो एनवायरमेंट से रिलेट ना करते हुए वाइल्ड लाइफ से रिलेट करता है. सो ऑप्शन नंबर बी शुड बी द मोर सुटेबल आंसर, आई बिलीव, ठीक है, सो ऑप्शन नंबर बी शुड बी देयर. अगले सवाल पे आते हैं, जस्ट ठीक है. Who is the chairman of the National Board of Wildlife? It is the Prime Minister, President, Chief Justice of India, or it is the person appointed by the central government? Who is the chairman of National Board of Wildlife? ठीक है, सिर्फ दो लोगों ने जवाब दिया है, ठीक है, the rest are silent over here. As far as the National Board of Wildlife is concerned, the Prime Minister is the chairman of the board, ठीक है, though he is the ex officio chairman, but yes, he is. ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं. Question है that Narayan Sarovar Chinkara Sanctuary is in which state? It is Andhra Pradesh, West Bengal, Rajasthan or Gujarat? Yes, Narayan Sarovar Chinkara Sanctuary is in which state? जीके का सवाल लगता है, लेकिन का सेकंड सुरेंद्र ने डी आंसर दिया है. आर यू पीपल श्योर अबाउट दिस? यस, सोच लो सर. गेस गेस वर्क. तनु तनु इज आल्सो सेइंग दैट डी शुड बी देयर. एंड व्हाट अबाउट अदर पीपल? यस, एनी गेस वर्क फ्रॉम द साइड ऑफ अदर कैंडिडेट्स? शिखा ने भी डी दिया है, दैट इज गुजरात. ठीक है, सो आप लोगों का जो गेस वर्क है, दैट गेस वर्क इज करेक्ट. ठीक है, इट इज इन गुजरात. ठीक है, कच्छ डिस्ट्रिक्ट जो है हमारे गुजरात का, इन कच्छ डिस्ट्रिक्ट दिस सेंचुरी इज बीइंग लोकेटेड. सो ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर. अगले पे आते हैं. In which case Supreme Court has declared that the state government, must always consider the rights of the tribals before an action taken to acquire an area and declare as a sanctuary. ठीक है, यहाँ पे declare as a sanctuary आना था. कौन से केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये declare किया है कि state government जब भी
किसी एरिया को डिक्लेयर करेगी सेंचुरी के तौर पे, तो वहां पे जो भी ट्राइबल्स हैं उन ट्राइबल्स के राइट्स का ध्यान जो है वो रखना पड़ेगा. दैट इज एनिमल एंड एनवायरमेंटल लीगल डिफेंस फंड वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, गुजरात नवोदय मंडल वर्सेस स्टेट, राजेंद्र कुमार वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया और प्रदीप कृष्ण वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया. सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज द राइट आंसर एज फार एज द कंसर्न्ड क्वेश्चन इज देयर. ठीक है, सो मेरे ख्याल से विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट अस कम टू द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. दैट इज क्वेश्चन नंबर 11 इज ऑप्शन नंबर ए, दैट इज द एनिमल एंड एनवायरमेंटल लीगल डिफेंस फंड वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, जिसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया था कि जब भी सेंचुरीज को नेशनल पार्क्स को डिक्लेयर किया जाता है तो जो भी वहां पे ट्राइबल्स होते हैं उनके राइट्स का ध्यान रखना चाहिए. ठीक है, अगला सवाल है, अंडर द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट द टर्म वाइल्ड लाइफ डज नॉट इंक्लूड, इनमें से कौन सी चीज जो है वाइल्ड लाइफ के अंदर नहीं आती है. Any animal specified in Schedule 1 and Schedule 4, any aquatic zoo, any land vegetation which forms a part of any habitat. Yes, which of the following is not included in the term wildlife? Which of the following is not included in the term wildlife? आप लोग बी आंसर दे रहे हैं, दैट इज एनी एक्विटिक. ठीक है, शिखा का आंसर ए है, कसक का बी है. ठीक है, ए और बी में भटक रहे हैं. लेट अस कम टू द डेफिनेशन. ठीक है, तो मेरे ख्याल से वी कम टू द डेफिनेशन, सो यू मे गेट द करेक्ट आंसर ओवर हियर. सभी अपने अपने बेरेक्स निकालो जल्दी से. ठीक है, और वाइल्ड लाइफ का मीनिंग कसक यहाँ पे है. कसक आप एक बार अपने बेरेक्स पे उसको रीड आउट करें. सर कौन से सेक्शन में? सर सेक्शन 2 क्लॉज 37 पढ़ेंगे. डेफिनेशंस है ना सेक्शन 2 में. वाइल्ड लाइफ इंक्लूड. यस सर पढ़िए. वाइल्ड लाइफ इंक्लूड्स एनी एनिमल. ठीक है. एक्वेटिक और लैंड. Or land, ठीक है. And or land, vegetation which forms part of any habitat. ठीक है. So यहाँ पे बस हो गया. Yes. So यहाँ पे अब wildlife के अंदर क्या include नहीं हुआ? Zoo जो है that is not included in the term wildlife. ठीक है, सो आप लोग ए बी और में भटक रहे हो. वाइल्डलाइफ में सारे एनिमल्स जो हमारे शेड्यूल्स के अंदर रखे गए हैं, शेड्यूल 1 से लेके 4 तक, एक्वेटिक में जो भी एनिमल्स आते हैं जो पानी में जलचर रहते हैं, एनी लैंड वेजिटेशन विच फॉर्म्स अ पार्ट ऑफ अ हैबिटेट दैट इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन द वाइल्डलाइफ, बट एज फार एज द जू इज कंसर्न इट इज नॉट कंसिडर्ड टू बी अ पार्ट ऑफ वाइल्डलाइफ, क्योंकि जू अलग है, वाइल्डलाइफ अलग है. ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा. डेफिनेशंस में अभी मेरे को लगता है दिक्कत है. अगले सवाल पे आते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज और आर करेक्ट इन रेफरेंस टू द हंटिंग ऑफ द वाइल्ड एनिमल्स. हंटिंग ऑफ द वाइल्ड एनिमल्स सेक्शन याद करना है. ठीक है, हंटिंग ऑफ द वाइल्ड एनिमल्स पहला स्टेटमेंट है. वाइल्ड एनिमल्स विच हैज बिकम डेंजरस टू द ह्यूमन लाइफ can be allowed to be hunted by the chief wildlife warden. अब आप लोग ये सवाल होकर के बताना कि ये ठीक है या नहीं. Yes, wild animal which has been dangerous to the human life can be allowed to be hunted by chief wildlife warden. Yes, it is correct. ठीक. अगला है that wild animal diseased to such an extent that huge expenditure will be incurred to cure him may be allowed to kill. क्या ये ऐसा कुछ लिखा है आपके पास? Yes. Is anything like this is written that any animal who is diseased to such an extent huge expenditure will be incurred to cure that animal may be allowed to be killed. ठीक है, ऐसा कुछ तो नहीं लिखा. अगला पढ़ते हैं.
any wild animal is killed in defense of oneself shall be a punishable offense. क्या ऐसा है? Yes or no कर दो. अगर कोई व्यक्ति अपने बचाव में किसी वाइल्ड एनिमल की जान ले ले तो क्या ये पनिशेबल अपराध है या नहीं? आंसर इज नो. लास्ट लिखे नो वाइल्ड एनिमल कैन बी ट्रांसक्यूलाइज फॉर द पर्पस ऑफ कैप्चरिंग सच एनिमल. यस, विच ऑफ द फॉलोइंग, ये ऑप्शन नंबर 4 को ध्यान से पढ़ो. नो वाइल्ड एनिमल कैन बी ट्रांसक्यूलाइज फॉर द पर्पस ऑफ कैप्चरिंग सच एनिमल. ठीक है, सो लेट अस सी द कोड्स. 1 एंड 2 आर करेक्ट, ओनली 1 इज करेक्ट. 1, 2 एंड 3 आर करेक्ट, एंड 2, 3 एंड 4 आर करेक्ट. सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट ओवर हियर? यस एवरीवन, हमने चार स्टेटमेंट्स पढ़ी हैं, जिसमें से फर्स्ट स्टेटमेंट को आप लोगों ने देख ही लिया था कि चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जो है वो कोई भी एनिमल जो बहुत ज्यादा डेंजरस है ह्यूमन लाइफ को, उसको हंट करने के ऑर्डर्स जो है वो पास कर सकते हैं. बट एज फार एज द अदर थ्री स्टेटमेंट्स आर कंसर्न्ड इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, इज दो स्टेटमेंट्स आर करेक्ट और नॉट? ठीक है, सो ओनली वन इज करेक्ट है ना, बाकी तीनों तो गलत हैं. सो ऑप्शन नंबर बी इज द राइट आंसर, दैट इज ओनली वन इज करेक्ट. ठीक है, चलिए कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. अगला सवाल है दैट हु इज एम्पावर्ड टू ग्रांट अ परमिट to hunt by an order for the purpose of education and scientific research etc. किस व्यक्ति के पास ये पावर है कि वो परमिशन दे दे कि वाइल्ड एनिमल्स को हंट कर सकते हैं फॉर द पर्पस ऑफ एजुकेशन और साइंटिफिक रिसर्च? चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन, मिनिस्टर इन चार्ज ऑफ द फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ, कलेक्टर और नन ऑफ द अबव? ठीक है, सिर्फ चलो चार लोगों ने मेरे पास आंसर दिया है. ठीक है, अदर्स आर साइलेंट. क्वेश्चन नंबर 14, ऑप्शन नंबर ए इज द राइट आंसर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज द ड्यूटी ऑफ द स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ टू एडवाइज द स्टेट गवर्नमेंट इज गिवन अंडर विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्शन? ड्यूटी ऑफ द स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ टू एडवाइज द गवर्नमेंट इज गिवन अंडर विच सेक्शन? सुरेंद्र जी, सेक्शन नंबर 6, सेक्शन नंबर 8. ठीक है, सेक्शन नंबर 8 जो है, सुरेंद्र आप जल्दी से एक बार देख लेना. सेक्शन नंबर 8 जो है, दैट विल टेल यू दैट व्हाट आर द ड्यूटीज ऑफ द स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ. एंड दोस ड्यूटीज इट इज रिटन दैट द स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ इज गोइंग टू एडवाइज द गवर्नमेंट ऑन द रेगुलर बेसिस. तो सेक्शन नंबर 8 इज द राइट आंसर, ऑप्शन नंबर सी जो था इसका. ठीक है, अगले पे आते हैं. द चीफ मिनिस्टर ऑफ अ स्टेट इज द मेंबर ऑफ स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ, वाइस चेयरपर्सन, chairperson of the state board of wildlife or a patron of the state board of wildlife. Chief minister jo hai wo state board of wildlife ka kaun sa member hota hai ya chairperson hota hai, vice chairperson hota hai ya voluntarily wo usko wahan pe as a patron join karta hai? So as the people have stated over here, option number c is the right answer. स्टेट बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ के जो चेयरपर्सन है वो हमारे चीफ मिनिस्टर होंगे. ठीक है, अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 17, दैट इज हाउ मेनी पर्संस रिप्रेजेंटिंग द एनजीओ. ये बड़ा टेक्निकल सवाल है, बहुत बार गलत हो जाता है क्योंकि आपको वो पर्संस जो है वो याद रखने पड़ते हैं कि एनजीओ से कितने लोग आते हैं. हाउ मेनी पर्संस रिप्रेजेंटिंग द एनजीओस आर टू बी नॉमिनेटेड टू द नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट? एनजीओ से कितने लोग नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ में नॉमिनेट किए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा? 5, 10, 3 या नन ऑफ द अबव? क्वेश्चन नंबर 17 इज देयर. ठीक है, कसक और रेटा दोनों ने आंसर दिया, दैट इज ऑप्शन नंबर ए शुड बी देयर, दैट इज 5 persons. क्वेश्चन नंबर 17 का जो आपका आंसर है दैट इज ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है. 5 persons आर टू बी नॉमिनेटेड by the central government to the national board of wildlife. 5 logon ka jo hai nomination kiya jata hai. Agla sawal, under which of the following sections of the wildlife protection act the central government has the power to declare the areas as sanctuaries or national parks? Kaun se section ke andar ye likha gaya hai ki central government jo hai wo kisi area ko sanctuaries or national parks jo hai wo declare kar sakti hai? Section number 18, 35, 38 or none of the above? None of these. Yes, state central government has the power to declare, has the power to declare
सेंट्रल गवर्नमेंट की बात हो रही है, जो लोग सेक्शन 18 पे रुक गए वो देखेंगे कि सेक्शन 18 में कौन करता है और 38 में कौन करता है। यस, कौन पढ़ेगा? यस कसर, कैन यू प्लीज टेल मी? या सुरेंद्र ने लिखा 18 में सर स्टेट गवर्नमेंट करेगी, ठीक है, और 38 देखेंगे जरा। 38 का सिर्फ मार्जिनल हेडिंग एक बार मुझे पढ़ के बता दीजिए। पावर ऑफ अ सेंट्रल गवर्नमेंट टू डिक्लेयर एरिया एज अ सेंचुरी और नेशनल पार्क। नेशनल पार्क, सो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो किसी भी एरिया को सेंचुरी या नेशनल पार्क में अगर कन्वर्ट करवाना चाहे, डिक्लेयर करवाना चाहे, तो सेक्शन 38 के अंदर करेगा। ठीक है, देखो कितना ट्रिकी सवाल है। आप लोगों ने सेक्शन 18 बड़ा जल्दी मार्क कर दिया कि सेक्शन 18 के अंदर करता है, बट 18 में जो पावर है दैट इज ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट। 38 में जो पावर है कि कभी कभी कुछ एक जो प्रॉपर्टीज है स्टेट गवर्नमेंट के डोमेन में जो आ रही है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उन एरियाज को, उस फॉरेस्ट को या जो भी वो एरिया, उसको सेंचुरी या नेशनल पार्क में डिक्लेयर जो है वो करवा सकता है। सो ऑप्शन नंबर 38 इज द राइट आंसर। अगला सवाल, द अपील फ्रॉम एन ऑर्डर ऑफ द सेंट्रल जू अथॉरिटी लाइज टू डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट और सुप्रीम कोर्ट। सेंट्रल जू अथॉरिटी से अगर ऑर्डर से कोई भी अपील जाएगा तो वो किसके पास जाएगा? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास, हाई कोर्ट के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास या हमारी सुप्रीम कोर्ट के पास? यस, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द एपिलेट अथॉरिटी? बहुत समय लगा रहे हैं आप। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास जाएगा अभी? यस कसक जी, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास जाएगा। ठीक है, रविंदर जी के लिए सर हाई कोर्ट में चला जाएगा। सुरेंद्र राम भगत जवाब दें, जो भी विद सेक्शन आंसर देगा ना, दैट इज आई बिलीव मोर जस्टिफाइड। द अपील फ्रॉम द ऑर्डर्स ऑफ द सेंट्रल जू अथॉरिटी शैल लाई टू विच ऑफ द फॉलोइंग? ठीक है, सो मैं एक तरीका आपको बताता हूँ। सेंट्रल ये जो जू अथॉरिटी वाला जो एरिया है सेक्शन नंबर 38 कैपिटल के आगे जो आता है, उसमें लास्ट के सेक्शन अगर निकालेंगे आप, ठीक है, सेक्शन नंबर जे तक जा रहा है ना, तो उससे ऊपर के अगर कुछ एक सेक्शन निकालें तो वहां पे अपील की बात की गई है। ठीक है, यू काइंडली टेक इट आउट एट योर एंड ऑल इटसेल्फ। यस, देखो अपील कहाँ जाएगा। Like I don't have a PDF file in this laptop, so I'm not able to open it right now. Yes, Shikha, Tanu, and other people. Yes. ठीक है, सो सुरेंद्र ने आई थिंक लोकेट कर लिया है। सेक्शन नंबर 38H के अंदर क्लॉज नंबर 7 मेंशन कर रहे हैं, दैट इज द सेंट्रल गवर्नमेंट। सो दैट इज द राइट आंसर। ठीक है, कभी भी जब आपका सेंट्रल जो अथॉरिटी से अपील जाता है तो वो अपील डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट्स के सामने ना जाते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट की अथॉरिटीज के पास जाएगा। ठीक है, सो ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर। सभी लोग जो है वो इसको मार्क कर लेंगे, सेक्शन नंबर 38H के अंदर क्लॉज नंबर 7 जो है दैट इज गिविंग यू द राइट आंसर। अगला सवाल, दैट हु ऑफ द फॉलोइंग हैज द पावर टू ग्रांट लाइसेंसेस फॉर द डीलिंग इन ट्रॉफी एंड एनिमल आर्टिकल्स? कौन सी अथॉरिटी के पास या किस व्यक्ति के पास लाइसेंस देने की पावर है एनिमल आर्टिकल्स में और ट्रॉफीज में? ठीक है, एनी ऑथोराइज्ड ऑफिसर, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन, बोथ ईएनपी और स्टेट गवर्नमेंट? विच ऑफ द फॉलोइंग has the authority to grant license? Both A and B में आप लोग आ रहे हैं। ठीक है, option number C पे मेरे ख्याल से you people are tilting over. ठीक है, option number C is the right answer. There is any authorized officer of the chief wildlife warden has the power to grant licenses
फॉर डीलिंग इन द ट्रॉफीज एंड द एनिमल आर्टिकल्स. वेरी गुड. ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं. एजर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन है. एजर्शन जो है हमारे सामने वो ये है दैट द स्टेट गवर्नमेंट कैन डिक्लेयर एनी एरिया एज अ सेंचुरी इफ द एरिया इज ऑफ एडिक्वेट इकोलॉजिकल फॉनल फ्लोरल जियोमॉर्फोलॉजिकल नेचुरल एंड जूलॉजिकल सिग्निफिकेंस. ठीक है, एजर्शन क्या कह रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है किसी भी एरिया को सेंचुरी डिक्लेयर कर सकता है जिसमें ये सारी खूबियां जो है वो मिल जाए. रीजन है द पर्पस इज टू प्रोटेक्ट प्रोपोगेट एंड डेवलप द वाइल्ड लाइफ और इट्स एनवायरमेंट. ठीक है, सो which of the following is the right answer as far as these assertions and reasons are concerned? Just क्या दोनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं? अगर दोनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं और दोनों ही सेक्शन 18 से अपना वास्ता रखते हैं, सो ऑप्शन जो है वो आपका ए ठीक हो सकता है. ठीक है, सो think that most of you are giving the right answer, that is option number A. Option number A बिल्कुल ठीक है, because जो assertion में लिखा है कि state government जो है century declare करेगी जिसमें ये सारी चीजें हो उस area को, और purpose है to protect, propagate and to develop the wildlife or its environment. दोनों चीजें एक दूसरे के साथ correlate करती हैं, और जो assertion में लिखा है उसका proper meaning reasoning में दिया गया है, तो option number A is the right answer. अगला सवाल, that which one of the following term includes birds in its meaning under the Wildlife Act. इनमें से कौन सी डेफिनेशन आपके Wildlife Act के अंदर सेक्शन नंबर 2 में जो डेफिनेशंस हैं उसमें birds include किए जाते हैं? Captive animals, animal articles, animal और none of those. Birds किसमें include होते हैं? Captive animal में bird include होगी? Yes, सुरेंद्र जी. ठीक है, शिखा ने सी जवाब दिया है. एनिमल की डेफिनेशन दे रहे हैं. एनिमल की डेफिनेशन अगर एक बार कसक यहां पर पढ़ दें, सेक्शन नंबर 2 के अंदर एनिमल की डेफिनेशन निकालेंगे. काइंडली रीड. यस सर. एनिमल इंक्लूड्स मैमल्स, बर्ड्स, रेप्टाइल्स. ठीक है, बर्ड्स आगे. ठीक है, सो एनिमल इंक्लूड्स बर्ड्स, मैमल्स, रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस एटसेट्रा. सो एवरीथिंग व्हिच इज there in the definition of the animal, उसको हम यहाँ पे correlate कर रहे हैं. तो birds जो हैं वो animal की definition में fall करते हैं. Captive animal की definition कुछ अलग है और animal articles कुछ अलग होते हैं. ठीक है, next question is the habitat does not include under the Wildlife Protection Act. Habitat में कौन सी चीज नहीं आती है? Land, water, vegetation और botanical garden. ठीक है, तो बहुत ही simple है, बाउंटी कलेक्ट करने वाला क्वेश्चन. हैबिटेट में कौन सी चीज नहीं आती? लैंड आता है, वाटर भी आता है, वेजिटेशन भी आती है, लेकिन बोटैनिकल गार्डन्स जो हैं वो हमारे वाइल्ड लाइफ का जो हैबिटेट है उसका हिस्सा नहीं है. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग सेक्शन डील्स विद द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ. इनमें से कौन सा सेक्शन नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ की कॉन्स्टिट्यूशन की बात करता है? सेक्शन 5, 5 कैपिटल ए, 5B और 5C. ठीक है, बहुत ही जल्दी जवाब आप लोगों ने दिया क्वेश्चन नंबर 24 का. दैट इज कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ इज गिवन इन सेक्शन नंबर, सुरेंद्र जी आप 5 कह रहे हैं, 5A कहोगे. यस, ऑप्शन नंबर बी सेक्शन नंबर 5 कह रहे हैं. ठीक है, 5A और सुरेंद्र 5 पे रुक गए. कसक एक बार 5 कैपिटल ए का सिर्फ मार्जिनल हेडिंग पढ़ेंगे. 5A का सर, या 5 में सर पावर टू डेलीगेट है, और 5A में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ नेशनल बोर्ड फॉर अ वाइल्ड लाइफ. सो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ इज गिवन इन सेक्शन नंबर 5A. ठीक है, नाउ यू आर सीइंग सर 5. ठीक है, कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Which one of the following duties is not a duty of a wildlife advisory board under the Wildlife Protection Act? इनमें से कौन सी duty जो है wildlife advisory board की नहीं है? To advise the state government in the selection and management of the areas to be declared as a protected forest area. To advise the state government in the formulation of the policies of protection, conservation of a wildlife and specific plants. To advise the state government in enacting a new legislation,
to advise the state government in relation to the measures for taking for harmonizing the needs of the tribals. इनमें से कौन सी चीज जो है जो एडवाइजरी बॉडी है वो उसकी ड्यूटी नहीं है. ठीक है, सो कसक ने जवाब दिया दैट इज ऑप्शन नंबर 5, ऑप्शन नंबर सी, दैट इज टू एडवाइज द स्टेट गवर्नमेंट टू इनएक्ट न्यू लेजिस्लेशन. क्या बाकी लोग भी ऑप्शन नंबर सी की तरफ ही जाना चाह रहे हैं या कुछ और आंसर देना चाहते हैं? यस, देयर आर सर्टेन ड्यूटीज ऑफ द वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बॉडी एंड दोज एडवाइसेस आर टू बी गिवन टू द स्टेट गवर्नमेंट. So which of the following is not the duty of the advisory body? Yes. Okay, so you people are silent over this question, but option number C is the right answer. State government को advisory body थोड़ी बताएगी कि कोई नया legislation बनाइए, लेकिन बाकी की जो चीजें हैं वो उनकी duties हैं, वो उनको करना पड़ता है. ठीक है, so they can't advise the state government in enacting a new legislation. अगला सवाल है, which of the following sections following provisions relating to the hunting of the wildlife animals to be permitted in certain cases under the wildlife act, इनमें से कौन सा section hunting को permit करने की बात करता है? Section 9, 11, 17 capital A, 17 capital B. Which of the following section talks about the provisions related to the hunting of the wildlife wild animals? ठीक है, so option number B. ठीक है, option number B पे आप लोग आ रहे हैं, it is the right answer. Section number 11 जो है ये बताता है कि chief wildlife warden किन circumstances में wild animals को hunt करने की authorities जो है वो दे सकते हैं. अगला सवाल, the livestock term under the wildlife protection act does not includes what? ठीक है, livestock में क्या नहीं आता है? Poultry, yak, wild animal or mules? Question number 27 है, इनमें से कौन सी चीज लाइव स्टॉक में नहीं आती? लाइव स्टॉक, यस, बहुत ही सिंपल सवाल, डेफिनेशन से सवाल है, इतना समय लगना नहीं चाहिए अगर आप लोग रिविजन. ऑप्शन नंबर ए पे आप लोग आ रहे हैं, डज पाउल्ट्री इज नॉट इंक्लूडेड इन द लाइव स्टॉक? यस, यस एवरीवन, लाइव स्टॉक का डेफिनेशन निकालो जरा. ठीक है, सुरेंद्र ने सी जवाब दिया है, बाकी सब तो पोल्ट्री. देखो लाइव स्टॉक होता क्या है पहले आपको ये पता होना चाहिए, लाइव स्टॉक मींस व्हाट? यस, और उसके साथ साथ अगर लाइव स्टॉक का मीनिंग क्लियर हो जाएगा तब ये समझ में आएगा कि कौन सी चीज लाइव स्टॉक में फॉल नहीं करती. ठीक है, सो लेट मी टेल यू, लाइव स्टॉक का मतलब होता है फार्म में जो आप एनिमल्स को रखते हो. ठीक है, फार्म एनिमल्स विच आर बीइंग स्टॉक्ड इन द फार्म्स. ठीक है, तो फार्म में आप कौन कौन से एनिमल्स को रख सकते हैं? देयर इज पाउल्ट्री इज देयर, याक्स आर देयर, म्यूल्स आर देयर, बट वाइल्ड एनिमल्स को फार्म में थोड़ी रखेंगे, तो वो तो वाइल्ड एनिमल्स है, जंगल में रहेंगे. सो लाइव स्टॉक टर्म डज नॉट इंक्लूड्स ऑप्शन नंबर सी, दैट इज द वाइल्ड एनिमल्स. ठीक है, सो ये इतना सिंपल सवाल है, कैसे गलत कर सकते हो आप लोग? रिविजन क्या कर रहे हो? आई डोंट नो. ठीक है, मस्ट, ये वाइल्ड लाइफ एक्ट में बहुत सवाल आप लोगों ने गलत किए. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, द चेयरपर्सन ऑफ द सेंट्रल जू अथॉरिटी शैल होल्ड द ऑफिस फॉर सच पीरियड नॉट एक्सीडिंग 2 years, नॉट एक्सीडिंग 3 years, नॉट एक्सीडिंग 5 years और नॉट एक्सीडिंग 4 years. सेंट्रल जू अथॉरिटी के चेयरपर्सन कितने समय तक जो है सेंट्रल जू अथॉरिटी के चेयरपर्सन रहते हैं? व्हाट इज द मैक्सिमम टाइम ड्यूरेशन? यस, इज इट 2 years, 3 years, 5 years और 4 years? क्वेश्चन नंबर 28 है हमारे सामने, आंसर है इसका नॉट एक्सीडिंग 3 years. सेंट्रल जू अथॉरिटी के चेयरपर्सन जो है वो 3 साल से ज्यादा चेयरपर्सन नहीं रहते हैं, वो 3 साल, 3 years पीरियड इज द मैक्सिमम पीरियड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चैप्टर नंबर 4A कंटेनिंग सेक्शन 38 कैपिटल ए से जे तक वर इंसर्टेड इन द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बाय व्हिच ऑफ द फॉलोइंग अमेंडमेंट? एक्ट नंबर 44 ऑफ 1991, एक्ट नंबर 26 ऑफ 1993, एक्ट नंबर 28 ऑफ 1986 और एक्ट नंबर 16 ऑफ 2003. हमारा ये जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 4 कैपिटल ए,
कि कौन से अमेंडमेंट के तहत इनकॉर्पोरेट किया गया था. यस ऑप्शन नंबर ए शिखा, अगर शिखा आप ए कहना चाह रहे हैं. यस एंड व्हाट अबाउट अदर कैंडिडेट्स. ऑप्शन नंबर ए पे ही मेरे ख्याल से आप लोग आएंगे. Because option number A is the right answer as far as our question number 29 is concerned. ठीक है, जो हमारा area है, that is related to the zoo, Central Zoo Authority and all that area. So that is being incorporated by the 1991 amendment. ठीक है, अगले सवाल पे आते हैं. ठीक है, question है that which of the following sections of the Wildlife Protection Act protects the actions of the officers or other employees of the central or state government taken in good faith. कौन सा सेक्शन प्रोटेक्शन जो है वो प्रोवाइड करता है? 59, 60, 60 कैपिटल ए और 62. Which of the section provides protection for the actions taken in good faith? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल. आपके पास एक्साइज लॉ है, वहां पे भी ऐसा क्वेश्चन आता है. फॉरेस्ट एक्ट है, वहां पे भी आएगा. वाइल्ड लाइफ, वहां पे भी आएगा. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 30 हम लोग पढ़ रहे हैं. Question number 13, right answer is option number B, that is section number 60 talks about that if any action is being taken by the employees of the center of the state government, the and the actions are taken in good faith, so employees ko jo hai wo protection milta hai, section number 60 mein likha gaya. Agla sawal, that for which one of the following purposes may the chief wildlife warden does not grant to any person a permit to enter and reside in the sanctuary? Inme se kaun si cheez ko leke चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन परमिट नहीं कर सकते कि आप सेंचुरी में आइए और रहिए? फोटोग्राफी, स्टडी ऑफ वाइल्ड लाइफ, कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेंस एंड साइंटिफिक रिसर्च. यस, क्वेश्चन नंबर 31. चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन किसी भी व्यक्ति को सेंचुरी के अंदर आने की और रहने की परमिशन दे सकते हैं, लेकिन इनमें से कौन सी वो चीज है जिसके लिए वो परमिट नहीं करेंगे? यस, कौन सी ऐसी चीज है जिसके लिए वो परमिट नहीं करेंगे? कसक ने ऑप्शन नंबर सी दिया है. कसक, कैन यू प्लीज रेफर मी द सेक्शन आल्सो. ठीक है, शिखा ने भी सी ही ऑप्शन दिया है. सुरेंद्र जी फोटोग्राफी पे आ रहे हैं. यस, कैन यू प्लीज रेफर मी द कंसर्न्ड सेक्शन. चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन लोगों को परमिशन जो है सेंचुरीज के अंदर आने की रहने की कौन से सेक्शन के अंदर देते हैं? सेवनटीन बी. रीटा ध्यान से अगर पढ़ें तो 17 बी जो है वो किस चीज से रिलेट करता है, किस चैप्टर का हिस्सा है? स्पेसिफाइड प्लांट्स वाला एरिया तो नहीं है वो? यस सर 70 बी सर, ये प्लांट से रिलेटेड है सर. 17 बी प्लांट से रिलेट करता है. सेंचुरी से रिलेट कौन सा करेगा? सेंचुरी वाले एरिया में जाओ, देखो कैसे लोकेट करना है वो देखो. सेक्शन नंबर 18 में जाओ तो 18 ऑनवर्ड आपका सेंचुरी एंड नेशनल पार्क्स वाला एरिया शुरू होता है, उसके आगे देखो. सेक्शन नंबर 26, 27 एटसेट्रा में देखो. So, वहां पे सारी चीजें जो है वो लोकेट करके रखी गई हैं कि किस चीज को लेके आपको परमिशन मिलेगा एंटर करने का और रहने का. सेक्शन नंबर 27 सुरेंद्र कह रहे हैं, शिखा 28 कह रही है. ठीक है, सुरेंद्र ने चेंज कर लिया, 28 पे आ गए. ठीक है, 28 का मार्जिनल हेडिंग अगर आप पढ़ें तो वहां पे लिखा गया होगा द चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन विल ग्रांट परमिशन फॉर द एंट्रिंग और रिजाइडिंग इन द सेंचुरी फॉर द कंसर्न्ड पर्पसेस. अब वो जो पर्पस उस पे लिखे हैं वो एक बार अगर आप किसी के साथ यहां पे डिस्कस कर लें. सेक्शन नंबर 28 में सर इन्वेस्टिगेशन और स्टडी ऑफ वाइल्ड लाइफ एंड पर्पस एंसिलरी और इंसिडेंटल फोटोग्राफी. स्टडी ऑफ वाइल्ड लाइफ जो है उसके लिए आप जा सकते हैं और फोटोग्राफी साइंटिफिक जा सकते हैं, साइंटिफिक रिसर्च के लिए जा सकते हैं, लेकिन कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेंस के लिए नहीं जा पाओगे. कलेक्शन ऑफ स्पेसिमेंस वाला जो है ना वो आपका 17 बी के अंदर कवर हो जाता है जब आप प्लांट्स एटसेट्रा को के ऊपर रिसर्च करते हैं. ठीक है, तो कलेक्शन ऑफ स्पेसिमन इज नॉट देयर इन सेक्शन नंबर 28. रेदर द अदर थिंग्स आर देयर, फोटोग्राफी, स्टडी ऑफ वाइल्ड लाइफ, साइंटिफिक रिसर्च एटसेट्रा,
all those things are there. Okay. The next question is, which of the following is not a vehicle according to the definition of a vehicle under section number 2? Bull, buffalo, yak or mule? In me se kaun si cheez vehicle ki definition mein hamare wildlife act ke andar nahi aati? Question number 32. Yes. Bull, buffalo, yak or mule? Yes. Option number C. Yak is not a vehicle. Yes. तो सारी ही definition मुझे पढ़-पढ़ के सुनवानी पड़ रही है. कैसा कि एक बार आप vehicle का definition निकालेंगे. ठीक है. या as per the act सुरेंद्र कह रहे हैं. चलो एक बार व्हीकल का डेफिनेशन पढ़ लेते हैं. लेट अस रीड ओवर क्या लिखा है. यस कर सकते व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ व्हीकल एज पर द वाइल्ड लाइफ एक्ट. ठीक है ऑप्शन नंबर सी ही आप लोग दे रहे हैं लेकिन फिर भी मैं एक बार वाइल्ड लाइफ एक्ट के अंदर व्हीकल का डेफिनेशन जो है वो पढ़वाना चाहूंगा. सेक्शन नंबर 2 क्लॉज 33 के अंदर पढ़ेंगे. Means any conveyance used for a moment, land, water or air, and include buffalo, bull, camel, donkey, elephant and horse and mule. ठीक है. So yak. बाकी सब है लेकिन the yak is not there in the definition of vehicle. So option number C जिसे आप लोगों ने कहा it is the right answer. ठीक है. This is the second last question for today. Third last question. तीन सवाल अभी और हैं. Which of the following statement or statements is or are not correct? इनमें से कौन सी statement जो है वो ठीक नहीं है. ठीक है. National Board of Wildlife has constituted by the central government with effect from 22/9/2004. ठीक है. दूसरा statement. The Prime Minister is the chairperson of the National Board of Wildlife. तीसरा, the office of the member of the National Board of Wildlife shall be deemed to be the office of profit under the Wildlife Protection Act. And last year, the chairperson of Human Rights Commission is a member of National Board of Wildlife. आप लोगों को बताना है कि कौन-कौन सी statements यहाँ पे गलत हैं, ठीक है? National Board of Wildlife की constitution क्या 22 सितंबर 2004 को हुई थी? No, sir. कब हुई है? 22 सितंबर सर 2003 को हुई है सर. ठीक है. प्राइम मिनिस्टर क्या नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ के चेयरपर्सन होते हैं? आंसर इज यस. यस सर. प्राइम मिनिस्टर नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ के चेयरपर्सन नहीं है. यस सुरेंद्र. सेकंड इज रॉन्ग. करेक्ट है ना. अगला पढ़ो कि ऑफिस ऑफ द मेंबर ऑफ द नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ शैल बी डीम्ड टू बी द ऑफिस ऑफ प्रॉफिट. क्या ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होता है? Do they are getting any separate remuneration for being a member of the National Board of Wildlife? No, sir. And last one is, क्या Human Rights Commission के chairperson इस board के member होते हैं? Human. Yes. Yes or no? Human Rights Commission के member क्या होते हैं? National Board of Wildlife के member? No, sir. नहीं होते. ठीक है. सो लेट अस कम टू द कंक्लूजन ऑफ क्वेश्चन नंबर 33 एंड द राइट आंसर व्हिच वी कैन लोकेट ओवर हियर इज इसमें लिखा है व्हिच ऑफ द जस्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग्स आर नॉट करेक्ट. ठीक है. इनमें से कौन सी चीज ठीक नहीं है? तो फर्स्ट ठीक नहीं है आपका, थर्ड भी ठीक नहीं है और फोर्थ भी ठीक नहीं है. ओनली सेकंड वाज करेक्ट. तो ऑप्शन नंबर सी फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ आर इनकरेक्ट. ठीक है. तो ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर ओवर. ठीक है. अगले सवाल पे आते हैं. क्वेश्चन आपका सेक्शन नंबर 11 से रिलेट कर रहा है. क्वेश्चन है द प्रोविजन दैट नो वाइल्ड एनिमल शैल बी ऑर्डर्ड टू बी किल्ड अनलेस द चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन इज सैटिस्फाइड दैट सच एनिमल कैन नॉट बी कैप्चर्ड ट्रांसलोकाइज्ड और ट्रांसलोकेटेड व्हिच वाज इंसर्टेड इनटू सेक्शन नंबर 11 बाय व्हिच ऑफ द फॉलोइंग अमेंडमेंट. सेक्शन नंबर 11 के अंदर कौन सी अमेंडमेंट के थ्रू ये सारी चीजें ऐड की गई? बड़ा ही बारीक सवाल है.
Act number 11, 16 of 2003, Act number 44 of 1993, Act number 23 of 1982, or Act number 26 of 1993. ठीक है, so I am getting the answer that is option number A. Option number A is the right answer. 2003 का amendment हुआ था जिसके basis में ये सारी चीजें डाली गई थी कि अगर किसी एनिमल को कैप्चर नहीं किया जा सकता, ट्रांसकुलाइज या ट्रांसलोकेटेड नहीं किया जा सकता है, सो चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन जो है उन्हीं सिचुएशंस में उस वाइल्ड एनिमल को मारने के ऑर्डर्स दे सकते हैं। अगर उसको कैप्चर कर सकते हो, ट्रांसकुलाइज कर सकते हो या ट्रांसलोकेट कर सकते हो कहीं पे, तो हम उसे मारने के ऑर्डर्स पास नहीं कर सकते। ठीक है, द लास्ट क्वेश्चन फॉर टूडे इज अंडर विच सेक्शन ऑफ द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 The provisions exist that no person shall tease, molest, injure, or feed any animal, or cause disturbance to the animals by noise or otherwise, or litter into the grounds of the zoo. कौन से सेक्शन के अंदर ये लिखा है कि जू के अंदर अगर जाओगे तो गंदगी नहीं फैलानी है, जू में जो एनिमल्स हैं उनको खाना नहीं खिलाना है, उनको टीज नहीं करना है, छेड़ना नहीं है, कहां पे लिखा है? 38H, J, I, और G. बहुत ये सवाल मेरे ख्याल से तीन बार रिपीट हुआ है। अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स देखें, सो दिस क्वेश्चन इज बीइंग रिपीटेड थ्राइस इन द अर्लियर इयर्स। क्वेश्चन नंबर 35, राइट आंसर ऑप्शन नंबर यस, ऑप्शन नंबर सी। शिखा एक बार आप ऑप्शन नंबर सी को दोबारा से ध्यान रखें क्या उस पर लिखा हुआ है। सुरेंद्र आपका जवाब सर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर जे इज द राइट, 38J इज द राइट आंसर। ऑप्शन नंबर बी जो है 38J, उसमें ये लिखा गया है कि कोई भी व्यक्ति जू में जाके टीज, मोलेस या इंजर या फीड जो एनिमल को नहीं करेगा और कोई भी वहां पे गंदगी नहीं फैलाएगा। तो दीज आर द क्वेश्चंस एज फार एज द वाइल्ड लाइफ एक्ट इज कंसर्न। चलो, इफ यू पीपल आर